अंटार्कटिका, दुनिया की सबसे ठंडी जगह। लेकिन इसकी असल कहानी बर्फ के ऊपर नहीं, बर्फ के नीचे लिखी हुई है। साइंटिस्ट ने 400 से ज्यादा लेक्स, पहाड़ और पूरी वैलीज दफनात की हैं, लेकिन सबसे बड़ा राज अभी भी उनके नीचे छुपा हुआ है। कुछ लेक्स लाखों सालों से ना हवा देखी, ना धूप, ना इंसान, और इसीलिए साइंटिस्ट आज भी ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि वहां किस किस्म की जिंदगी मौजूद हो सकती है।